Hello friends, now today we will solve example number 4. Example is in front of your screen. Just I will check the example. From the following information, prepare income statement of Sure Limited, Slow Limited and Fast Limited. For three companies, what is asked to us to make an income statement? And to make an income statement, check out what information is given to us. Operating leverage, financial leverage, interest amount rupees 3000 for Sure Limited, 4000 Slow Limited and 2000 Fast Limited. Then profit volume ratio of all the three companies are given. And income tax rate is also given to us. So on this basis, what is asked to us to prepare the income statement? Means in this example, we are not asked to calculate operating leverage or financial leverage or a combined leverage. Operating leverage and financial leverage are readily given to us in the example. And with that, we are asked to prepare the income statement. So income statement, we know the format. Sales minus variable cost is equal to contribution. Contribution minus fixed cost is equal to EBIT. EBIT minus interest is equal to EBT. And EBT minus tax is equal to earnings after tax, as a tax rate is given to us. So we are asked to complete this statement. But out of this statement, only one amount is given, that is interest. For example, for the Sure Limited, interest amount is 3000. Now other than this, nothing is given to us. But what is given to us? Operating leverage as well as financial leverage. Now with this we will have to find out all these missing numbers, missing figures. Humko calculate karna padega. So this is the indirect example. So indirectly humko information diya hai, uspe se humko reverse mein jaake income statement complete karna hai. To hum kya karte hain, to main aapko yahan par abhi Sure Limited ke liye jo pehli company diya hai, Sure Limited ke main aapko solve karke dikhata hu कि कैसे करना इनकम स्टेटमेंट. सो बाकी दो कंपनी का आप उसके हिसाब से सॉल्व कर सकते हो. अभी शुरुआत कहां से करना है, तो हमारे पास सिर्फ एक ही अमाउंट दिया है, दैट इज इंटरेस्ट. बाकी तो अमाउंट हमारे पास है नहीं. अभी इंटरेस्ट हम इसके अलावा हमको हमारे पास क्या है, तो ऑपरेटिंग लिवरेज है और फाइनेंशियल लिवरेज है. अभी ये ऑपरेटिंग लिवरेज एंड फाइनेंशियल लिवरेज, इन दोनों में से इंटरेस्ट से रिलेटेड क्या आता है? इंटरेस्ट किससे रिलेटेड आता है? फाइनेंशियल रिस्क. और फाइनेंशियल रिस्क के लिए हम कौन सा लिवरेज यूज करते हैं? तो फाइनेंशियल लिवरेज. तो हम पहले क्या करते हैं, तो फाइनेंशियल लिवरेज को कॉन्सेंट्रेट करते हैं. यहां पर मैं आपको वर्किंग दिखाता हूं कैसे करना है. तो सबसे पहले हमारे पास क्या है, फाइनेंशियल लिवरेज दिया हुआ है. और इज अ फॉर्मूला ऑफ फाइनेंशियल लिवरेज, ईबीआईटी अपॉन ईबीटी. और ये लिवरेज हमको दिया हुआ है यहां पर, इन एग्जांपल में है 4. मैं कैलकुलेट कर रहा हूं Sure Limited के लिए. सो ये भी हमारे पास ये लिवरेज दिया है 4. इसका मतलब क्या होता है कि ये सपोज मैं अरिथमेटिकली चेक करता हूं, ईबीआईटी अपॉन ईबीटी इज इक्वल टू 4. इट मींस ईबीआईटी इज 4 टाइप्स ऑफ ईबीटी. ओके, सो इफ आई अज्यूम EBT is equal to X. So here I am assuming EBT is equal to X. And EBIT upon EBT is equal to 4. It means EBIT is of 4 times of EBT. So if EBT is a X, EBIT will be 4X. You can check it out. Suppose I am assuming this as a X. So this will become 4X. So because leverage is 4. So, यहां पर मैंने EBT निकाल लिया X, so EBIT आ गया 4X. अभी EBIT आप देख सकते हो यहां पर, EBIT और EBT ये दोनों के बीच में क्या आता है, इंटरेस्ट. इसका मतलब ये होता है EBIT माइनस इंटरेस्ट इज इक्वल टू EBT. ओके, सपोज यहां पर मैं लिखता हूं EBIT माइनस इंटरेस्ट इज इक्वल टू EBT. आप यहां पर चेक कर सकते हो EBIT minus interest is equal to EBT. तो यहाँ पर मैं भी amount डाल देता हूँ. EBIT कितना यहाँ पर हमने अभी assume किया 4x minus interest यहाँ पर दिया हुआ है 3000 is equal to EBT. हमने EBT को assume किया x.
सो 4x माइनस 3000 इज इक्वल टू x, आप इसको सॉल्व करते हो तो आपके समझ में आ जाएगा 3x इज इक्वल टू 3000। चेक आउट ईबीआईटी, यहां पर ईबीआईटी 4x कहां से आया, तो मैंने ईबीटी को x अज्यूम कर दिया। अगर ईबीटी x अज्यूम है और ये 4 है तो दिस विल बिकम 4x, सो ईबीआईटी इज 4x। यहां पर आप यहां से चेक कर सकते हो ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट इज इक्वल टू ईबीटी, सो ईबीआईटी माइनस इंटरेस्ट इज इक्वल टू ईबीटी। तो ईबीआईटी को हमने कंसीडर किया है 4x, इंटरेस्ट का अमाउंट हमारे पास ऑलरेडी है 3000 इज इक्वल टू ईबीटी, तो ईबीटी को मैंने अज्यूम कर लिया था 6x। सो अभी इसको जब अगर मैं सॉल्व करता हूं ये इक्वेशन को, सो व्हाट फाइनल स्टेज आई विल गेट, 3x इज इक्वल टू 3000, इट मींस x इज इक्वल टू 1000, 3x डिवाइडेड बाय, सो 3x इज इक्वल टू 3000, इट मींस x इज इक्वल टू 3000 डिवाइडेड बाय 3, सो x इज इक्वल टू 1000, सो x 1000, x हमने क्या कंसीडर किया है, दिस वन ईबीआईटी, सो ईबीआईटी हमारे पास आ गया 1000, मैं यहां पर लिख देता हूं ईबीआईटी इज 1000। यहां पर अभी 4x है, 4x क्या हमने कंसीडर किया है ईबीआईटी, सो x इज 1000, सो 4x इज इक्वल टू 4000, 1000 मल्टीप्लाइड बाय 4, x इज इक्वल टू 1000, सो 4x इज इक्वल टू 4000, और 4x मैंने क्या कंसीडर किया है ईबीआईटी, तो यहां पर मैं आ जाता हूं ईबीआईटी आ गया 4000। इज इट क्लियर, सो अभी इससे मुझे क्या मिला, ईबीटी 1000, इंटरेस्ट तो यहां पर था ही, ईबीआईटी 4000, आप क्रॉस चेक कर सकते हो 4000 माइनस 3000 इज इक्वल टू 1000। तो अभी मुझे क्या मिला इसमें, ईबीआईटी मुझे मिल चुका है ऑलरेडी, ईबीआईटी इज इक्वल टू 4000। अब ये 4000 का मैंने कैसे यूज करना है, तो मुझे ये ईबीआईटी मिल गया। अब ईबीआईटी मुझे और कौन से लीवरेज में काम में आता है, ऑपरेटिंग लीवरेज में। यहां पर देखो ऑपरेटिंग लीवरेज दिया है, ऑपरेटिंग लीवरेज, व्हाट इज द फॉर्मूला, कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, दिस इज ऑपरेटिंग लीवरेज, ऑपरेटिंग लीवरेज इज इक्वल टू कंट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी। ये कंट्रीब्यूशन हमको पता नहीं है एक्स, ईबीआईटी, ईबीआईटी हमारे पास आ गया 4000 इज इक्वल टू, अभी ऑपरेटिंग लीवरेज हमको दिया हुआ है 5, सो एक्स डिवाइडेड बाय 4000 इज इक्वल टू 5, इट मींस कंट्रीब्यूशन डिवाइडेड बाय ईबीआईटी इज इक्वल टू 5, इट मींस कंट्रीब्यूशन इज 5 टाइम्स ऑफ ईबीआईटी, कंट्रीब्यूशन इज 5 टाइम्स ऑफ ईबीआईटी बिकॉज़ एक्स डिवाइडेड बाय 4000 इज इक्वल टू 5, सो ऑब्वियसली इफ यू सॉल्व दिस वन एक्स का अमाउंट आपको मिल जाएगा 20000, व्हाई एक्स इज 5 टाइम्स ऑफ ईबीआईटी, एक्स डिवाइडेड बाय 4000 इज इक्वल टू 5, सो एक्स इज इक्वल टू 20000। आप अगर ये इक्वेशन को सॉल्व करोगे तो आपको एक्स की वैल्यू मिलेगी 20000, और एक्स को मैंने क्या कंसीडर किया है कंट्रीब्यूशन, तो यहां पर मुझे कंट्रीब्यूशन मिल रहा है 20000। अब यहां पर मैं क्या निकाल सकता हूं, कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स्ड कॉस्ट इज इक्वल टू ईबीआईटी, तो मुझे कंट्रीब्यूशन पता है और ईबीआईटी भी पता है, कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स्ड कॉस्ट इज इक्वल टू ईबीआईटी और कंट्रीब्यूशन माइनस ईबीआईटी इज इक्वल टू फिक्स्ड कॉस्ट, सो 20000 ये दोनों के बीच में बैलेंसिंग अमाउंट 20000 माइनस 4000, सो बैलेंसिंग अमाउंट विल बी 6000, दैट विल बी द फिक्स्ड कॉस्ट। यहां पर मैं एस्टिक मार्क कर रहा हूं, इसका मतलब दिस इज बैलेंसिंग फिगर, 20000 कंट्रीब्यूशन मिल चुका है, ईबीआईटी 4000 मिल चुका है, एंड कंट्रीब्यूशन माइनस फिक्स कॉस्ट इज इक्वल टू ईबीआईटी, इट मींस कंट्रीब्यूशन माइनस ईबीआईटी इज इक्वल टू फिक्स कॉस्ट, और ये बैलेंसिंग अमाउंट आ गई 16000। अभी हमारे पास 20000 कंट्रीब्यूशन मिल गया, अभी हमको क्या चाहिए, या तो वी शुड नो द अमाउंट ऑफ सेल्स और वी शुड नो अमाउंट ऑफ वेरिएबल कॉस्ट। अगर हमारे पास सेल्स की अमाउंट मिलती है तो सेल्स और कंट्रीब्यूशन के बीच में जो रहेगा वो वेरिएबल कॉस्ट रहेगा, या हमको अगर वेरिएबल कॉस्ट की अमाउंट मिलती है तो कंट्रीब्यूशन प्लस वेरिएबल कॉस्ट हमको सेल्स मिल जाएगा। तो अभी हमको क्या निकालना है, तो या तो सेल्स या तो वेरिएबल कॉस्ट। अब इसके रिलेशन में हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है, तो हमको प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो दिया है,
पीवी रेशियो हमारे पास दे चुके 40%। अब इसका यूज करके हम सेल्स को और वेरिएबल कॉस्ट को फाइंड आउट करेंगे। सो नाउ जस्ट पे अटेंशन, हमारे पास पीवी रेशियो दिया हुआ है एग्जांपल में, पीवी रेशियो इज इक्वल टू 40%। सो पीवी रेशियो 40% है ये हमको पता है। पीवी रेशियो मींस प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो, इसका फॉर्मूला क्या है? कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इंटू 100 इज इक्वल टू 40%। अभी देखो इसमें से हमारे पास क्या है, हमने कॉन्ट्रीब्यूशन ऑलरेडी निकाल लिया है। सो कॉन्ट्रीब्यूशन इज 20,000, सेल्स हमको पता नहीं है, एक्स इंटू 100 इज इक्वल टू 40%। अभी सपोज आप इसके ऊपर भी कॉन्सेंट्रेट करते हो तो ऑलरेडी एक्चुअली ये क्या होता है, कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स इंटू 100, इसका मतलब सिर्फ इतना ही होता है कि कॉन्ट्रीब्यूशन व्हाट इज अ परसेंटेज ऑफ कॉन्ट्रीब्यूशन ऑन सेल्स। अगर इसका आंसर 40% है इसका मतलब ये होता है कि कॉन्ट्रीब्यूशन सेल्स के 40% है। अभी हमको ये कॉन्ट्रीब्यूशन पता है तो हमको एक्चुअली एक्स मतलब क्या निकालना है, सेल्स मतलब क्या निकालना है कि 20,000 ये जो अमाउंट है ये कौन से अमाउंट की 40% है। सो इसको भी अगर आप सॉल्व कर सकते हो, 20,000 डिवाइड बाय एक्स इंटू 100 इज इक्वल टू 40%, ये इक्वेशन को आप सॉल्व करो, दिस इज द फाइनल पार्ट। 20,000 डिवाइड बाय एक्स इंटू 100 इज इक्वल टू 40%, आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, एक्स इज इक्वल टू 50,000। 20,000 डिवाइड बाय एक्स इंटू 100 इज इक्वल टू 40%, अगर आप सॉल्व कर सकते हो तो ये 50,000 आ जाएगा। अभी एक्स को मैंने किसको कंसिडर किया है, तो सेल्स की जगह। सो व्हाट आई गॉट सेल्स, यहाँ पर इक्वेशन में कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन सेल्स दिया था तो मैंने सेल्स को एक्स कंसिडर किया था, आई गॉट द वैल्यू ऑफ एक्स, एक्स इज द सेल्स, सो हियर आई गॉट द वैल्यू ऑफ सेल्स और एक्स इज 50,000 हो गया। सो नाउ आई हैव गॉट सेल्स एज अ 50,000, वेरिएबल कॉस्ट दिया नहीं है लेकिन कॉन्ट्रीब्यूशन पता है। सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट इज इक्वल टू कॉन्ट्रीब्यूशन, इट मीन्स सेल्स माइनस कॉन्ट्रीब्यूशन इज इक्वल टू वेरिएबल कॉस्ट। आप इतना भी अगर सॉल्व करते हो तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा अमाउंट 30,000, दैट अगेन आई विल पुट एस्टिक पर एज अ बैलेंसिंग अमाउंट। सो देखो यहाँ पर अभी हमको सेल मिल गया, वेरिएबल कॉस्ट 30,000, कॉन्ट्रीब्यूशन 20,000, फिक्स कॉस्ट 16,000, ईबीआईटी 4,000, इंटरेस्ट 3,000, ईपीटी 1,000। अभी माइनस टैक्स, तो टैक्स रेट एग्जाम्पल में दिया है, टैक्स रेट इज 50%, सो टैक्स 50% ऑफ ईबीटी दैट इज 500 एंड अर्निंग आफ्टर टैक्स, सो दिस इज द कंप्लीट इनकम स्टेटमेंट ऑफ श्योर लिमिटेड। सेल्स 50,000 माइनस वेरिएबल कॉस्ट 30,000, कॉन्ट्रीब्यूशन 20,000, माइनस फिक्स कॉस्ट 16,000, ईबीआईटी 4,000, इंटरेस्ट 30,000, ईबीटी 1,000, टैक्स 500, अर्निंग आफ्टर टैक्स 5,000। सो ये हमारा इनकम स्टेटमेंट रेडी हो गया। अब इसमें आप क्रॉस चेक कर सकते हो, जैसे कि हमारे पास ऑपरेटिंग लिवरेज दिया है 5, तो फॉर्मूला ऑफ ऑपरेटिंग लिवरेज कॉन्ट्रीब्यूशन अपॉन ईबीआईटी, यू कैन चेक आउट 20,000 डिवाइड बाय 4,000, आंसर इज 5। हमने क्रॉस चेक किया, ये हमारा करेक्ट है। ये हमारे पास फाइनेंशियल लिवरेज दिया है 4, फॉर्मूला ऑफ फाइनेंशियल लिवरेज इज ईबीआईटी अपॉन ईबीटी, ईबीआईटी 4,000, ईबीटी 1,000, 4,000 डिवाइड बाय 1,000, आंसर इज 4। तो हमने क्रॉस चेक भी कर लिया। सो दिस इज द वे हाउ टू प्रिपेयर इनकम स्टेटमेंट। तो मैंने आपको श्योर लिमिटेड का इनकम स्टेटमेंट बना के दिया, आपको स्टेप्स भी दे दिया, इसी स्टेप्स को अप्लाई करके आप बाकी दोनों का, दैट इज अ स्लो लिमिटेड और फास्ट लिमिटेड का भी इनकम स्टेटमेंट इजीली बना सकते हो। तो आपको ये करना है, अभी ये इसी स्टेप्स के हिसाब से आपको बाकी दोनों का इनकम स्टेटमेंट बनाना है, लेकिन मैं आपको फाइनल सिर्फ इनकम स्टेटमेंट बता देता हूँ कि आप जब सॉल्व करोगे तो आपको ये इनकम स्टेटमेंट के साथ कंपेयर कर सकते हो। मैं अभी सिर्फ आपको डायरेक्ट फाइनली स्लो लिमिटेड और फास्ट लिमिटेड का इनकम स्टेटमेंट यहाँ पर बना के देता हूँ, आप सॉल्व करके क्रॉस चेक कर लेना। सो फ्रेंड्स, व्हेन यू विल सॉल्व, यू विल कंप्लीट द इनकम स्टेटमेंट ऑफ स्लो लिमिटेड एंड फास्ट लिमिटेड, इट विल बी लाइक सो। सो व्हाट यू हैव टू डू, you have to find out the complete the income statement as per the steps applied for sure limited. ये sure limited हमने बना लिया था इसी direction के अंदर, अब बाकी अगर दोनों का आप बनाते हो तो this will be like this. So आप घर पे solve कर लो और आपके answer इस income statement के साथ check कर सकते हो। But still you feel any difficulty,
You can feel free to ask me your queries through comments or through WhatsApp. Thank you very much.